क्या आप जानते हैं कि पानी एक साथ तीन अवस्थाओं में मौजूद हो सकता है? इसे ट्रिपल फोड़ा या ट्रिपल पॉइंट कहा जाता है और यह एक विशिष्ट तापमान और दबाव है जहां सामग्री गैस, तरल और ठोस के रूप में एक साथ मौजूद होती है। कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय सांता क्रूज के अनुसार तिहरा बिंदु, जो एकमात्र ऐसी स्थिति है जहां पदार्थ की तीनों अवस्थाएं सह अस्तित्व में हो सकती हैं, हर सामग्री के लिए अलग है। ज़ियडियाक्स पर पानी एक ऐसे बिंदु पर पहुंच जाता है जहां वह बर्फ, तरल पानी और भाप के रूप में मौजूद हो सकता है। 0.06 वायुमंडल के दाब पर जल अपने त्रिगुण बिंदु पर होता है। ऐसी ही रोचक जानकारी के लिए हमें फॉलो करें।